अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप ये वीडियो देख लेते तो हैं आपके बर्ड्स की हर मटकी के अंदर 5-5, 6-6 बच्चे होंगे। क्योंकि आज आपको मैं ऐसी फूड्स बताऊंगा जो अगर आप अपने बर्ड्स को देते हैं तो आपके बर्ड्स के हार्मोन्स इंक्रीज होंगी, उनके जिस्म के अंदर ताकत बढ़ेगी। बर्ड ज्यादा देर तक मीटिंग करते रहेंगे जिसके रिजल्ट में ज्यादा अंडे आएंगे। जब बर्ड ज्यादा अंडे देगा तो जाहिर सी बात है उसमें से ज्यादा बच्चे निकलेंगे। और साथ ही साथ हम अपने बर्ड्स का प्रोटीन भी इंक्रीज करेंगे कैल्शियम के साथ, ताकि जब फीमेल ज्यादा अंडे दे तो उसमें से बच्चों भी सब अंडों में से निकले। ये ना हो कि फीमेल अंडे तो ज्यादा दे दे लेकिन बच्चे कम निकले। तो आपने सब फूड्स को अच्छी तरह समझना है और अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करने हैं। तो आपके टाइम को ज़ाया नहीं करूंगा, शुरू करते हैं आज की इंटरेस्टिंग वीडियो को। और हाँ, चैनल को बिल्कुल फ्री में सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। तो जैसा कि आपको मालूम है कि हफ्ते में 7 दिन होते हैं, तो जो मंडे की और सबसे इम्पोर्टेंट फूड है उसको तो हम एंड में डिस्कस करेंगे। यहाँ बात करते हैं ट्यूसडे की। तो जो ट्यूसडे को जो आपने अपने बर्ड्स को देनी है वो है उबली हुई छली। आप देख सकते हैं अगर आपके घर के आसपास खेत हैं तो आप ताज़ा छली भी ला सकते हैं। और अगर आपको कच्ची से छली मिल जाए जिसके अंदर दूध होता है तो वो सबसे बेस्ट है। लेकिन अगर आपको छली ना मिले तो आप मार्केट में इस तरह के बीज ले सकते हैं। इनको आपने 24 घंटे के लिए भिगो कर रख देना है और उसके बाद आपने इनको अच्छी तरह बॉईल कर लेना है। बॉईल करने के बाद आपने इनको निकाल लेना है। अगर आप बजीज या फिंचेस को देना चाहते हैं तो आपने इनको ग्राइंडर के अंदर डाल लेना है, उनको थोड़ा सा ग्राइंड कर लेना है। क्योंकि बजीज छोटा परिंदा है वो इसको नहीं खा पाएगा। अगर लव बर्ड्स और कॉकटेल को देना चाहें तो आपको ग्राइंड करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अगर ये आप अपने बर्ड्स को देंगे तो इसके अंदर भी काफी मिकदार में कार्बोहाइड्रेट्स पाए जाते हैं और साथ ही साथ प्रोटीन और मिनरल्स होते हैं, जिससे आपके बर्ड्स के हार्मोन्स एक्चुअली इंक्रीज हो जाएंगे। तो यहाँ तक तो बात हो गई ट्यूसडे की। अब बात करते हैं वेडनेसडे की। तो वेडनेसडे को आपने अपने बर्ड्स को यूज करवानी है पालक या मेथी। इन दोनों में से जो भी चीज आपको आसानी से मिल जाए अपने बर्ड्स को यूज करवा सकते हैं, क्योंकि इनके अंदर मैग्नीशियम और आयरन होता है। और साथ ही साथ पालक आपके बर्ड्स को हीट पर लाती है, जिनके बर्ड सुस्त होकर बैठे होते हैं और बर्ड्स का बिल्कुल भी ब्रीडिंग मूड नहीं होता। तो अगर वो दोस्त अपने बर्ड्स को हफ्ते में एक बार पालक देंगे तो उनके बर्ड्स हीट पर आएंगे, जल्दी मेटिंग करेंगे और जल्दी से अंडे लगा देंगे। लेकिन आपने एक बात का ख्याल रखना है कि पालक या मेथी को हफ्ते में एक ही बार यूज करवाएं। ज्यादा यूज से आपके बर्ड्स को मोशन भी लग सकते हैं। तो अब आते हैं थर्सडे की तरफ। तो व्यूअर, थर्सडे को आपने अपने बर्ड्स को देने हैं उबले हुए काले चने। काले चनों को भी आपने रात भर के लिए भिगो कर रख देना है और सुबह इनको अच्छी तरह बॉईल कर लेना है। बॉईल करने के बाद आपने इनको भी अगर ग्राइंड करना चाहें बजीज के लिए तो कर सकते हैं। और लवर्ड्स और कॉकटेल को आप ये डायरेक्ट दे सकते हैं, क्योंकि काले चनों के अंदर बहुत ज्यादा प्रोटीन होता है, जिससे आपके बर्ड्स के अंदर इनफर्टिलिटी वाला मसला बिल्कुल खत्म हो जाएगा। और ख़ास तौर पर इससे मेल के अंदर ताकत आएगी और जिसकी वजह से वो जल्दी पेयरिंग लगाएगा। दोनों मेल और फीमेल हीट पर आएंगे और जल्दी अंडे और ज़्यादा अंडे देंगे। और जिनके बर्ड्स काले चने नहीं खाते तो एक और काम कर सकते हैं कि वो भुने हुए चने लाकर उनका पाउडर बना सकते हैं। और जब भी कोई और सॉफ्ट फूड, खास तौर पर उबले हुए चावल और उबली हुई गंदम, जिसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे, अपने बर्ड्स को दे तो उनके ऊपर 1 से 2 चुटकी डालकर दे दे, तो इस तरह से भी आपकी काले चनों की जो ताकत होगी बर्ड्स के अंदर चली जाएगी। तो फिर अब नंबर आता है फ्राइडे का। तो फ्राइडे को आपने अपने बर्ड्स को देनी है सब्जियां, क्योंकि सब्जियों के अंदर बहुत ज्यादा मिनरल्स होते हैं जो कि बर्ड्स की ब्रीडिंग के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो सब्जियों में जो भी सब्जी आपको आसानी से मिल जाए अपने बर्ड्स को दे सकते हैं। खास तौर पर अपने बर्ड्स को सर्दियों में गाजर वगैरह दे सकते हैं, टिंडे दे सकते हैं। इसके बाद आप अपने बर्ड्स को बंद गोभी दे सकते हैं और सलाद के पत्ते भी अपने बर्ड्स को लाजमी इस्तेमाल करवाएं। ये कुछ सब्जियां हैं, अगर आपने बर्ड्स को हफ्ते में एक बार देते रहेंगे, जो हमारा शेड्यूल आ रहा है फ्राइडे का, तो इससे आपके बर्ड्स के अंदर मल्टीविटामिन भी नेचुरल तरीके से आएंगे और आपके बर्ड अच्छी ब्रीडिंग करेंगे। तो अब बात आती है सैटरडे की। तो सैटरडे को आपने अपने बर्ड्स को देने हैं उबले हुए चावल। उबले हुए चावलों के अंदर फैट की एक अच्छी मिकदार पाई जाती है, जो कि आपके बर्ड्स के लिए साइजिंग के लिए भी काफी अच्छी है। जिनके बर्ड्स का साइज छोटा रह जाता है वो अपने बर्ड्स को चावल हफ्ते में एक बार लाजमी इस्तेमाल करवाएं। और सभी दोस्त अगर अपने बर्ड्स को चावल देते रहेंगे तो आपके बर्ड्स की सेहत भी अच्छी रहेगी। और जब चावल आप अपने बर्ड्स को देंगे, अपने बच्चों को फीड कराएगा, तो बच्चों
बच्चों की हेल्थ भी अच्छी रहेगी, क्योंकि इसके अंदर फैट भी होता है, मैग्नीशियम, आयरन, जिंक और पोटाशियम की कुछ मिकदार इसके अंदर पाई जाती है, जो कि बर्ड्स की ब्रीडिंग के लिए और अच्छी हेल्थ के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ तक तो बात हो गई चावलों के फायदों की, लेकिन अब हम बात करेंगे कि चावलों को इस्तेमाल किस तरह से करवाना है। यहाँ पर हम थोड़ा सा तरीका चेंज करेंगे, क्योंकि सर्दियों में अगर आप अपने बर्ड्स को चावल ऐसे उबाल कर दे देंगे तो उनकी तासीर ठंडी होती है, आपके बर्ड्स को जुकाम लग सकता है। लेकिन अगर उबालते वक्त आप उसके अंदर अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा डाल देंगे तो उसकी तासीर गर्म हो जाएगी, और उबालने के बाद अदरक को निकाल लीजिएगा और अपने चावल जो होंगे अपने बर्ड्स को प्रोवाइड कीजिएगा। और अब बारी आती है संडे की, तो संडे को आपने अपने बर्ड्स को देनी है उबली हुई गंदम। गंदम को भी आप चाहें तो रात भर के लिए भिगो सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको ना भिगोएं, डायरेक्ट ही उबाल लें तो इसका रिजल्ट फिर भी काफी अच्छा होता है। और खास तौर पर आपने गंदम सर्दियों में सिर्फ और सिर्फ उबाल कर देनी है, क्योंकि उबली हुई गंदम की तासीर गर्म होती है और भिगोई हुई गंदम की तासीर ठंडी होती है। तो संडे को आपने अपने बर्ड्स को जूस करवानी है उबली हुई गंदम। इसके भी काफी ज्यादा फायदे हैं, हार्मोन्स से बर्ड्स के इंक्रीज होंगे ही, लेकिन साथ ही साथ आपके बर्ड्स के परों के अंदर काफी शाइनिंग होगी और चिक्स की ग्रोथ के लिए भी काफी अच्छी मानी जाती है। अब आते हैं इस वीडियो के सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट की तरफ कि आपने अपने बर्ड्स को मंडे को क्या देना है। तो मंडे को आप अपने बर्ड्स को यूज करवाएंगे एग फूड। इसके लिए आपने एक देसी अंडे को उबाल लेना है, और उसको उबालने के बाद उसके अंदर आपने 2 अदद ब्रेड शामिल कर लेनी है। आप देख सकते हैं इस तरह से आपने इसको बना लेना है और अच्छी तरह इनको मिक्स करके कुचल लेना है। और जो अंडे का छिलका बचे उसको भी आपने अच्छी तरह पाउडर बना लेना है, और उस पाउडर को इसके ऊपर छिड़क कर अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करना है। तो ये देना है आपने अपने बर्ड्स को मंडे को। इसको जो अंडों का छिलका होगा इससे आपके बर्ड्स का कैल्शियम इंक्रीज होगा, और अंडे की वजह से आपके बर्ड्स के अंदर प्रोटीन की जो क्वांटिटी है वो काफ़ी इंक्रीज हो जाएगी, और बर्ड्स अच्छी देर तक आपके पास ब्रीडिंग करता रहेगा। क्योंकि अगर आप कोई मेडिसिन यूज़ करवाएंगे तो आप ये तो हो सकता है कि एक बार आपका बर्ड ब्रीड कर दे, लेकिन बाद में ब्रीडिंग रोक सकता है। तो दोस्तों ये तो थी आज की वीडियो। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।